ये हमारा एक बच्चा है जी, बचा हुआ है ऑस्ट्रेलियन बजिस पैरट का। ये एक बेबी निकला है, आज डोरी से बाहर निकला है और माँ इसे खिला रही है। काफ़ी अंडे से दिए हैं, पिछली दफ़ा भी लव बर्ड ने इसके अंडे तोड़ दिए थे, तो इस दफ़ा इसने एक ही बच्चा निकाला है। चले दोबारा शी ब्रीड कर देगा। एक ही बच्चा निकला है, ये माशाल्लाह खा रहा है, खुद ही ट्राई कर रहा है। मैं लेके आया हूँ पालक, इनके सबको पालक देते हैं, काफ़ी शौक से खा रहा है माशाल्लाह। और साथ ही ये कॉकटेल भी मेरे इधर बैठे हैं माशाल्लाह, कॉकटेल भी खा रहा है। मैं ये सब चारा लेके आया हूँ अपने रैबिट्स को देने के लिए, वो भी दिखाते हैं जी। रैबिट्स को भी सेल लगाएंगे बच्चों पे, काफ़ी सस्ते देंगे बच्चे। ये मेरे घर का चेक करें है ना, ये चेक करें माशाल्लाह, हाथ पे भी आ जाता है। एक ही बेबी बचा है इसका बस, बाकी मार गए थे माशाल्लाह एक। चलो भाई खाओ, पालक खाओ। ये छोटी सी वीडियो थी आज, इस भाई को अच्छी लगे सब्सक्राइब कर देना। दुआ में याद रखे जी। अल्लाह हाफ़िज़।